रात के 3 बजे मैं अकेला फोन देख रहा था। अचानक फोन खुद ब खुद रिकॉर्ड होने लगा। स्क्रीन पर लिखा आया, मैं पहले से ही यहां हूं। मैं डर से कैमरा बंद करने गया, लेकिन फ्रंट कैमरा खुल गया। स्क्रीन पर देखा गया, मैं सो रहा हूं, मैं तो जाग रहा हूं। ठीक उसी समय फोन से फुसफुसाहट भरी आवाज, तुम जो देख रहे हो मैं उसे लाइव देख रहा हूं। पीछे से सांस की आवाज आई। मैं मुड़ रहा था। घूमो